हेलो बच्चों, कैसे हो? ये देखो, ये हमारा है पुलिस गाड़ी। इसको तो टायर नहीं है, इसके टायर फिट भी करेंगे। इस गाड़ी के ऊपर 2 कारें भी ले आएंगे और जानवर भी ले आएंगे, तो वीडियो एंड तक देखना। इसके अंदर ये वाली ओरिजिनल टायर है। ये वाले ओरिजिनल टायर हम नहीं डालेंगे, इसके अंदर हम जुगाड़ लगाएंगे। जुगाड़ करने का तो भाई मैं सबसे बड़ा माहिर हूँ। तो इस गाड़ी के अंदर बड़े टायर डालूंगा। सबसे पहले ये वाले टायर उठाता हूँ। ये ट्रैक्टर के टायर है और इसके अंदर भाई ये मैं फिट करता हूँ। ये देखो बच्चों, ये मैंने टायरों को फिट कर दिया। ये गाड़ी आप लोगों को चला के भी दिखाऊंगा। इसके ऊपर कारें लोड करेंगे, जानवर लोड करेंगे। वीडियो एंड तक मेरे बच्चे देख लेना। दूसरे टायर भी भाई ये वाले ट्रैक्टर के हैं, इतने ही बड़े साइज के। ये वाले भी मैंने इसके अंदर फिट कर दिए। तो बच्चों ये देखो कैसे टायर घूम रहे हैं। ये वाले सही लग रहे हैं या ये वाले सही लग रहे हैं? आपने वीडियो को लाजमी पूरा देखना है और लाइक लगा देना है। शुक्रिया बच्चों। तो अब चलते हैं इसके ऊपर 2 कारें लोड करने के लिए। उसके बाद प्यारे बच्चों जानवर भी लोड करेंगे। ये देखो बच्चे, छोटी सी 2 कारें और ये जानवर और ये हमारा ट्रेलर रिवर्स में आ रहा है। बड़े टायर इसमें लगे हुए हैं जो अभी हमने फीड किए थे। सबसे पहले ये 2 कारें इसको लोड कर भाई के जा रहा है वो। ये देखो भाई, इस बड़े टायर लगाने का यही फायदा होता है। थोड़ा सा गाड़ी को टच करो तो ऐसे भागे जा रही है गोली की तरह। तो एक काम करते हैं, इसके अंदर अभी 2 कारें ये पहले लोड करते हैं, ऐसे ना हो कि भाई ये फिर दोबारा भाग जाए। चलो भाई, फिर इसके बाद ये वाला जानवर ऐसे इसके ऊपर लोड करते हैं। चलो चलो भाई, ये देखो भैया। ओके, इसके बाद इसको थोड़ा सा भी छोड़ते हैं तो भाई ये चलने में कैसा लगता है। ये देखो भाई, ओ कैसे गाड़ी जा रही है। हमारा एक जानवर नीचे गिर गया। तो सच बताना आपको ये वाला वीडियो कैसा लगा।